क्या विजयदशमी की क्या तैयारी चल रही है आपके यहाँ? दशहरे की तो बहू जी रावण बना रहे हैं सर। हर साल बनाते हैं। 2 साल से महामारी चल रही है तो रावण की पाबंदी लग गई तो गई, बहुत कम बना रहे हैं सर। पहले जैसा इतना कारोबार नहीं है। पहले अच्छी हो जाती थी, हमारा गुजारिश अच्छी हो जाती थी, जो अब बहुत कम हो रही है। अब बहुत कम हो रही है बहू जी, इसीलिए कि इस साल बनाए हैं। अब देखो बनाए हैं, देखो कि अब नौरते भी लग रहे हैं। जो नौरते में नौ नौरते बनाए जाते हैं, 10वां दशहरा बनाया जाता है, उसके अंदर सर दशहरा भी बनता है अपने रावण का, जो ये बना रहे हैं। अब देखते हैं, देखो बहू जी बन रहे हैं, जो कि कोई ग्राहक लग जाए और ले जाए तो कोई बहुत अच्छी बात है साहब। हम भी देखो कि हमारा पूरा परिवार आता है, आसपास के आदमी भी आते हैं, लेबर मजदूर भी लाते हैं सर। बांस भी महंगे आ रहे हैं, बाबू भी महंगे आ रहे हैं, पेपर वगैरह ये आते हैं सब पूरा बना रहे हैं। परिवार आपका इसी में लगा रहता है? पूरा परिवार सब इसी में लगा रहता है। 1.5-2 महीने रहते हैं दशहरे के, जब हम बनाना रावण चालू कर देते हैं सर, जब जाके दशहरे को पूरे होते हैं। ये कितने की लागत लग जाती है? लागत है बाबू जी, एक रावण के अंदर देख लो 500 की भी है, 600 की भी है। जैसा रावण है, जैसी हाइट है, ऐसे है सर। माल के अंदर है वो। जैसे 50 फीट का भी बनता है, 30 फीट का भी बनता है, 51 फीट का भी बनता है आपके सर। यहाँ सबसे बड़ा कितने फीट का रावण बन रहा है? अभी यहाँ पे 20 फीट से ज़्यादा नहीं बनाया जा रहा है अजमेर के अंदर सर। वैशाली नगर एसके स्कूल के पास ही है। 8 साल हो गए यहाँ पे मार्केट चलाते हुए। पहले जयपुर चलाते थे, जो जयपुर में ज़्यादा दुकानें चलने लग गई तो इसीलिए कि जयपुर छोड़ के इधर आने लग गए। जो यहाँ 15-20 दुकानें यहाँ हो गई है, जो अच्छी चलती है, यानी हर साल। 2 साल हो गए महामारी की वजह से बहुत परेशानी आ रही है। हाँ जी सर। बाकी वो दशहरे के अलावा और क्या काम करते हैं आपके? बांस की झोंपड़ियाँ वगैरह, जो बांस का गुलदस्ते हो, ब्याह शादी के, कोई फंक्शन का काम हो, कोई रेस्टोरेंट होटल का हो, वो काम करते हैं, केपे वगैरह का। कहाँ के रहने वाले हो आप? अजमेर के, अपने केकड़ी के हैं साहब। ठीक है, आपका अपना नाम बताओ। सुरेश, बांसपाड़ बिंजारा।